हेलो फ्रेंड्स। तो हमारे चैनल में आज आपका स्वागत है। तो हम आज आपको यूएसबी केबल ठीक करने का आसान तरीका बताएंगे, जिससे आप यूएसबी केबल को 10 रुपये में ठीक कर सकते हैं। तो वीडियो पूरा देखिए। तो हमारे पास एक यूएसबी केबल है जो ख़राब है, तो हम उसको अभी टेस्ट करके दिखा देते हैं कि ओवर केबल नहीं है। तो हम इसमें मोबाइल में लगाते हैं और इससे मोबाइल चार्ज नहीं हो रहा है। तो इसकी अब कटिंग करते हैं। आगे से इस पिन को हटा देते हैं, ज़्यादातर पिन ही ख़राब होती है इस यूएसबी केबल की। तो हमारे पास ऐसी एक दूसरी केबल है, हम उसका यूज़ करेंगे इसमें। लेते हैं, इसमें 4 तार होते हैं, ग्रीन, रेड और वाइट और ब्लैक। तो रेड होता है वो हमेशा पॉजिटिव होता है और वो हर केबल में होता है। ब्लैक कभी ब्लैक होता है नेगेटिव, या फिर सफ़ेद होता है नेगेटिव। तो हमने ये 2 तार नेगेटिव पॉजिटिव काट लिए। तो हम इसको टेस्टिंग करते हैं कि केबल हमारी वर्केबल है कि नहीं। तो इसके लिए हम एक एलईडी का यूज़ करेंगे। इसमें पॉजिटिव को पॉजिटिव में लगा देते हैं और नेगेटिव को नेगेटिव में लगा देते हैं। तो हमारी एलईडी वर्क कर रही है अब। तो इसका मतलब हमारी यूएसबी केबल ठीक है। इन और आउटपुट की एक केबल आती है, ये मोबाइल की शॉप पर मिल जाती है 10 रुपये में आराम से। तो इसको हम आगे से काट लेते हैं। इसको अब छील लेते हैं। इसमें 2 तार होते हैं, नेगेटिव पॉजिटिव सिर्फ। तो रेड है वो पॉजिटिव है और ग्रीन नेगेटिव। तो इन दोनों को लगा लेते हैं अब। तो हम इसमें टेपिंग कर लेते हैं अच्छे से, नहीं ये स्पार्क हो सकती है, इससे हमारा अडेप्टर ख़राब हो सकता है। तो हम टेपिंग कुछ इस प्रकार करेंगे कि ये लगे नहीं कि हमने ये यहाँ पर जोड़ रखी है। तो हमने वीडियो को थोड़ा फास्ट कर दिया है। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. तो हमारी केबल बन चुकी है, नई जैसी केबल लग रही है अब हमारी। तो हम इसको टेस्ट करके देख लेते हैं कि ये वर्क हुई। Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. तो देख सकते हैं फ्रेंड, हमारी केबल अब वर्केबल हो चुकी है सिर्फ 10 रुपये में। अगर वीडियो हेल्पफुल रही हो
तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए।